हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है दोस्तों आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एक बहुत ही खास सेटिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, और टिप्स चैनल में फिर से एक बार आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। मैं हूँ राहुल राज। दोस्तों हम हमेशा सोचते हैं कि हमारा मोबाइल सबसे अलग हो, सबसे खास हो, कि कोई भी बंदा हमारे मोबाइल को देखे तो कहे कि हाँ भाई ये तूने कैसे किया। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपने मोबाइल में वीडियो रिंगटोन कैसे सेव करें। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है कि हम अपने मोबाइल में बहुत ही आसानी से वीडियो रिंगटोन सेव कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। आइए दोस्तों हम इस रिंगटोन के सेटिंग के बारे में कि ये कैसे सेट होता है और कैसे कहाँ से इसे डाउनलोड किया जाता है, दोस्तों हम ये सीख लेते हैं। उससे पहले दोस्तों हम आपको एक ज़रूरी बात बता देते हैं। आप जो ये वीडियो देख रहे हैं दोस्तों, इसे अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक कर लें, और सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो इसे सब्सक्राइब करें यार, प्लीज़ सब्सक्राइब करें। क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक, मोबाइल एंड टेक्नोलॉजी वीडियो बनाते रहता हूँ। दोस्तों मेरा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए दोस्तों हम इसे सीख लेते हैं। तो दोस्तों हमें कुछ नहीं करना है, सिंपली हमें अपने प्ले स्टोर पर जाना होगा, और प्ले स्टोर पर जाके यहाँ पर सर्च बार में हमें सर्च करना होगा VYNG। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ देख रहे होंगे VYNG वीडियो रिंगटोन। यहाँ पर जैसा कि दोस्तों हम इस एप्लीकेशन को पहले से ही ओपन कर लिया है, इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है। और यहाँ पर डाउनलोड्स की बात करें दोस्तों तो 5 मिलियन डाउनलोड्स है, जो कि काफ़ी अच्छी डाउनलोड्स है। और रेटिंग का बात करें दोस्तों तो 4.5 रेटिंग है, जो कि काफ़ी अच्छी रेटिंग है। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे कुछ इस तरह से आपका इंटरफेस होगा जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट भी आए हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर के इसे ओपन करते हैं। यहाँ पर सिंपली दोस्तों हमें गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है, और यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कुछ परमिशन, कुछ ये सब सेटिंग करने होते हैं। सिंपली दोस्तों हमें सेट पर क्लिक करके अलाउ करना है। यहाँ पर अलाउ करने के बाद दोस्तों ये हमारा सेटिंग हो चुका है। इसमें भी सिंपली हमें क्लिक करके यहाँ पर जो कट का निशान दे रहा है मॉडिफाई सेटिंग में क्लिक करके हमें एक्सेप्ट कर लेना है, और यहाँ पर भी क्लिक करके हमें एक्सेप्ट कर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 3 टिक्स लग चुके हैं, और यहाँ पर एक सेटिंग बाकी है, तो इस पर भी क्लिक करके हमें सिंपली यहाँ पर इसे ऑन कर देना है, इनेबल कर देना है। यहाँ पर हमें इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं ये सेटिंग हमारा जो है हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पर सेटिंग होने के बाद दोस्तों सिंपली हमें अपना नंबर टाइप कर देना है। नंबर टाइप करने के बाद दोस्तों सिंपली हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद हमें एक वेरिफिकेशन कोड मिलेगा, जो कि हमें यहाँ पर लिखना है इसे, जैसा कि 392764 392764। और ये करने के बाद दोस्तों हमें कंटिन्यू क्लिक कर देना है। जैसा कि दोस्तों आपका नंबर वेरीफाई हो चुका है, और यहाँ पर आप कोई भी वीडियो यहाँ पर अपना लगा सकते हैं अपने मोबाइल में। जैसे कि दोस्तों हमें ट्रेंडिंग लिस्ट में से कोई भी एक वीडियो चूज कर लेना है। यहाँ पर करने के बाद दोस्तों सिंपली हमें इस पर क्लिक कर देना है, और क्लिक करने के बाद सेट रिंगटोन पर क्लिक कर देना है, और यहाँ पर टेस्ट कॉल देख लेना है। तो ये थी मेरी दोस्तों वीडियो रिंगटोन कैसे सेव किया जाता है उसके बारे में। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों तो इसे लाइक और सब्सक्राइब और अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें दोस्तों, प्लीज़ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।